Hi guys, my name is Waniya. Welcome to another video. We are back with another simple activity. And my name is Muhammad by Telegram. Are you guys ready with us? Let's start. Let's start! आज की एक्टिविटी के लिए आपको चाहिए एक सिंपल प्लेन पेपर. पहले की क्वीज बनाए लाइक दिस. जब क्रीज करके खोल लिया तो उसका एक और क्रीज बनाना है लाइक ट्रायंगल शेप. ऐसे अब आपका हाउस बन जाएगा. अब आपने अपना हाउस बना लिया तो आपने को ऐसे फोल्ड करना. माँ मैं तो बड़ा फोल्ड कर दूंगा, मतलब कि इधर आगे तक. मैं तो नहीं कर सकता. कर सकते हो. You can do this. नहीं This is so easy work. Guys, सेकेंड फोल्ड के बाद इसकी शेप ऐसी हो जाएगी. नेक्स्ट स्टेप के लिए आप मैं अगला स्टेप कर पाया ना. गुड. को बस सही तरह से ऐसे कर दो. ऐसे फिर इसका इधर से करना है और ऐसे करना है. इस वाली साइड को भी आपने ऐसे फोल्ड करना है. अब गाइस, ये जो साइड है ये हमारी हेल्प करती है होल्डिंग करने के लिए. अब हमारा पेपर प्लेन भरने के बाद ऐसा हो गया. ये रेडी है फ्लाई करने के लिए. लेट्स गो. बाय गाइस, फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ और एक नए आइडिया के साथ. आई होप यू लाइक दिस वीडियो. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें. बाय बाय.